आगे कर देते हैं कि भाई वो एकदम से अंदर से आए ना तो शॉकिंग रिएक्शन हमें भी मिल जाए। मैम आए नहीं, मैं बिल्कुल बाहर खड़ा हूँ एनी टाइम फिटनेस के। ये आपने वाइट ड्रेस पहनी है क्या? हाँ मैं एक्चुअली आपका ऑर्डर लेके आया था। हाँ हाँ पूछा गया हूँ। नहीं फेक नहीं, ये देखो ना आपने ऑर्डर मंगवाया था ना, मैं लेके आया हूँ। ये देखो आपने यही मंगवाया ना सबसे। आप राइट चाहिए क्या? अच्छा चला लेते हो सही में? अरे चला के दिखाओ ना। लो लड़की बैठ गई क्योंकि मुझे हायाबुसा चलानी है। सही में चला लेते हो ना? अरे भाई स्टार्ट कर दी भाई।